अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? आज हम बनाएंगे गुड़ का हलवा। घी लूंगी। हाँ जी, घी ले लिया है मैंने। इंतहाई पावरफुल और मज़ेदार होगा। जैसे कि हमारा इधर मौसम चेंज हो रहा है तो काफ़ी लोग बीमार हैं, गला ख़राब, खांसी वगैरह, उनके सर में दर्द और जो रेशा जो दिमागों में उनके इधर रेशे की वजह से सर में दर्द होती है, तो ये हलवा खाएंगे तो इंशाल्लाह उनको फ़ायदा होगा और बिल्कुल उनको रिलैक्स मिलेगा, सुकून आएगा। तो देखें जी, हमने घी डाल दिया इसके अंदर। अच्छा, घी के अंदर मैं डाल दूंगी इलायची दाना, सब्ज़ इलायची दाना। हलवे तो आपने काफ़ी खाए होंगे पर इस तरह का हलवा आपने नहीं खाया होगा, जो आपको यकीन माने जैसे दवाई की तरह काम करेगा। आपके गले को भी सुकून देगा, खांसी का भी आराम आएगा और सर दर्द का, फ्लू का, इससे आपको सुकून मिलेगा, आराम आ जाएगा। ये देखें जी, हमने इलायची दाना डाल दिया है और ये देखें इधर मैंने ये चास बना के रखी है गुड़ की, ठीक है। और अभी आपके सामने ये मैं हलवा आपके सामने तैयार करूँगी, देखिएगा। ये देखें जी, सूजी जो है मैंने इलायची दाना घी में डाल दिया है, वो तड़क रहे हैं, वो साथ साथ ही भुनेगा। इसके अंदर हम डाल देंगे सूजी 1 कप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसा हलवा आपने कहीं नहीं खाया होगा जैसा हम बना रहे हैं। आपकी मेडिसिन का भी काम करेगा और आपको जिस्म को सुकून भी देगा, फ़र्क बख्शेगा, ठीक है। ये खाने से आपको किसी दवाई की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ जी, ये देखें, लाइट सी गोल्डन जब आपकी ये सूजी इस तरह की पिंकी बिकी हो जाए तो फिर आपने इसके अंदर चम्मच भर के घर की जो जिसको हम मलाई बोलते हैं, दूध की, वो आपने डाल देनी है। और इसका इतना मज़ेदार फ्लेवर आ जाता है इसके अंदर, देसी घी की थीम आ जाती है इसके अंदर। ये देखें, हमने जब मलाई डाली है तो उसमें भी हमने भून लिया है, इतना प्यारा इसका कलर आ गया। इसके अंदर अब ये जो गुड़ की चास है हम डालेंगे। अच्छा, पानी जो है मैंने 1 कप सूजी थी तो 5 कप मैंने पानी डाला है, इसलिए कि थोड़ा पानी डालें तो हलवा जो है बिल्कुल सख्त बनता है। तो आपने पानी थोड़ा नहीं डालना, आपने ज़्यादा पानी डालना है ताकि आपका हलवा नरम और मज़ेदार बने। बाज़ार से हलवा लाते हैं तो नरम होता है ना उनका, वो पानी का ही ख्याल रखते हैं कि घी भी अच्छा होना चाहिए, देसी घी, या वो आपकी मर्ज़ी है, जो चाहे आप मर्ज़ी डाल लें। वैसे ऑयल में हलवा नहीं बनाते, घी में बनाते हैं। मैं तो वो क्या कहते हैं, पानी आपने सही डालना है, हलवा फिर अच्छा बनता है, ठीक है। कम नहीं डालना, फिर वो खुश्क ढेले होते हैं, इस तरह तोड़ तोड़ के खाते हैं, इस तरह का हलवा नहीं अच्छा होता। देखेंगे आप, ये पक जाता है, मैं अभी आपको दिखाती हूँ जी। ये देखें जी, हलवा जो है गुड़ का हलवा मज़ेदार सा, बस ये अभी मैं तैयार होने वाला है बिल्कुल। थोड़ा सा टाइम रह गया, इसको मैं फिर उतार के अभी बाउल में डालती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको बाउल में हम डाल देंगे। अच्छा, फिर ऊपर डाल देंगे हम किशमिश। आपकी चॉइस है, आप चाहे जो मर्ज़ी डाल दें, बादाम डालें, काजू डालें। मैं डाल दूँगी किशमिश और साथ में हम डाल देंगे कटे हुए बादाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आए भाई बच्चों, खाएं आके मज़ेदार सा हलवा। जिसको खांसी और फ्लू वगैरह है वो खाएं आके। जी मेरा बेटे डाल लें। देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। देखने में बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत मज़ेदार है भाई। वेरी नाइस।
गाइस बादाम पिस्ते डाले हुए हैं, बड़ा मज़ा आता है बादाम पिस्ते डाल के। बेटा ज़्यादा डालो, आपकी तबीयत नहीं थी ठीक। लो आप भी डालो, मैं भी डाल के तो खा लूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ले डाले भाई, डालो बेटे आप भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक चम्मच मुझे दो ना, मैं भी तो खा के देखूँ। आप ले लो। मेरे खालू है ना, इतने मज़े की बात करते हैं। वो कहते हैं जिधर से बादाम पिसते हो ना उधर से डाला करो। तो मैं सोच रही हूँ आज वो जो बात करते हैं ना, आज उसको फॉलो किया जाए। बड़े मज़े की बात होती है। जिधर से भाई बादाम पिसते हो भाई वहाँ से डाला करें। लो भाई मज़ेदार सा, बहुत ही टेस्टी मज़ेदार गुड़ का हलवा। समझे ये दवाई खा रहे हैं, मेडिसिन है भाई, दूसरी मेडिसिन खाने की ज़रूरत नहीं, ये खाएं। आपको खाएं, यकीन माने सुकून मिलेगा। बहुत मज़े का। हमने नॉर्मल सा मीठा डाला है, हमने बहुत ज़्यादा मीठा नहीं डाला। बहुत मज़े का। जाके ना तो बनाएं। जैसे का मौसम चेंज हो रहा है ना आजकल, बड़ी खांसियाँ और बुखार और सर दर्द और नज़ला वगैरह, रेशा, तो ये ठीक हो जाएगा। और बनाइएगा भी गुड़ में तो फिर ज़्यादा इफेक्टिव है। बिल्कुल गुड़ वाला मैंने आपको बनाइएगा। बता तो दिया होगा कैसे बनाना। हाँ जी, गुड़ वाला हलवा आपके सामने बनाया है, उसको ज़रूर बनाएं। मुझे दुआओं में याद रखें, अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।